दिन की बारिश के बाद छत पर आई तो सारे पौधे हरे भरे, लेकिन मेरा गुड़हल थोड़ा उदास था। बस मिट्टी की जड़ तक हवा पहुंचाने के लिए थोड़ी गुड़ाई की और फिर मैंने निकाला अपना सीक्रेट बूस्टर ह्यूमिक एसिड। सिर्फ एक चुटकी ह्यूमिक एसिड को 1 लीटर पानी में अच्छे तरह से घोलकर जड़ों में दे दीजिए। ये जड़ों को खोलता है, मिट्टी में नमी बनाए रखता है और पौधे को मिट्टी से पोषक तत्व सोखने में मदद करता है। 1 week later. देखिए, कुछ ही दिनों में गुड़हल फिर से हरा भरा और ताज़ा हो गया है, नए पत्ते भी आने लगे हैं। ह्यूमिक एसिड महीने में सिर्फ 1 बार ही इस्तेमाल करें, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं।